वसीम भाई क्या हाल है? बढ़िया भाई बढ़िया। भाई वाले सिरप दे देना। सिर्फ कौन सी ले आए तुम आज? ये तो ट्राइकोल्ड प्लस है। हाँ भाई ये दे दो। अच्छा सेम चाहिए? हाँ भाई ठीक है कोई बात नहीं। ट्राइकोल्ड प्लस दियो भाई एक। ये लो। और बताओ भाई ये है 95 रुपए की। डिस्काउंट करना भाई थोड़ा भाई। डिस्काउंट मिल जाएगा कोई बात नहीं, वैसे मेडिकल पाए हो आप। डिस्काउंट काट के आपको पड़ेगी 60 रुपए की। और बताओ। 60 की पर मैं भाई 50 रुपए लाया था। 50 रुपए लाए हो? हाँ भाई। यार तुम रोज के रोज कम करवा दे करो पैसे। कोई बात नहीं, तुम 50 रुपए दे दो। कहाँ से आए हो तुम? मैं राणा चौक से आया था। अच्छा वीडियो देखते हो हमारी तुम? हाँ भाई। अच्छा कोई बात नहीं, आपको मिल जाएगी। लाओ 50 ही दे दो, कोई बात नहीं। लो भाई। ठीक है।